हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल ऑफ स्टडीज़। आज का हमारा कॉन्सेप्ट है सॉलिटरी रीपर, जो विलियम वर्ड्सवर्थ का है। द सॉलिटरी रीपर का मतलब होता है एकांत में फसल काटना। इसका मतलब होल मतलब है कि एक अकेली लड़की जो अकेले फसल काट रही थी, ठीक है। Behold her single in the field, yon solitary highland lash. Behold her, ध्यान से देखो उसे, सिंगल इन द फील्ड, मैदान में, खेतों में अकेली, yon solitary highland lash. लैश का मतलब लड़की, हाईलैंड का मतलब पहाड़ी, एंड सॉलिटरी मतलब एकांत। एकांत में, ध्यान से देखो उसे, एकांत में एक अकेली लड़की, पहाड़ी लड़की जो खेतों में फसल काट रही है। इसका मतलब है एकांत में अकेली लड़की जो फसल काट रही है। रीपिंग एंड सिंगिंग बाय हरसेल्फ, स्टॉप हियर और जेंटली पास। इसका मतलब है रीपिंग मतलब फसल काटना, सिंगिंग खुद में ही कुछ गा रही थी, फसल काटते हुए खुद में कुछ गा रही थी। यहाँ रुको या तो धीरे से निकल जाओ। Alone she cuts and binds the grains. इसका मतलब है कि वो अकेले वो फसलों को काट रही थी, फिर उसे जमाकर बांध रही थी। And sing a melancholy strain. melancholy strain का मतलब होता है सैड सॉन्ग, ठीक है। एक गाना जो बहुत दुख भरा लग रहा था, सुनने में बहुत दुख भरा लग रहा था। Oh listen, for the vale profound is overflowing with the sound. इसका मतलब है सुनो। फॉर द वेल प्रोफाउंड का वेल मतलब एक वैली, घाटी, प्रोफाउंड मतलब गहरा, ओवरफ्लोइंग मतलब आगे बढ़ता चला जा रहा है, बहुत ओवरफ्लो हो गया, मतलब उस गाने का जो एहसास है, आभास है, वो पूरे वैली में जो है फैल गया है। नो नाइटिंगेल्स डिड एवर सॉन्ग, कभी नाइटिंगेल एक पक्षी है, नाइटिंगेल पक्षी ने भी कभी ऐसा नहीं गाया होगा। More welcome notes to weary bands of travelers in some shady hunts among Arabian sands. इसका मतलब है वो जो सॉन्ग है उसको स्वागत कर रही है। वेरी बैंड्स का मतलब ट्रैवलर्स के थके हुए ग्रुप को वो स्वागत कर रहा है। वो वॉइस जो है स्वागत कर रहा है ट्रैवलर्स के थके हुए ग्रुप को, इन शेडी हंट्स, जो छायादार वाली जगह में अरब की रेत के ऊपर आराम कर रहे हैं। अ वॉइस सो थ्रिलिंग नेवर वॉज हर्ड, इतनी गंभीरता, इतनी व्याकुल कर देने वाली आवाज़ पोइट ने आज तक नहीं सुनी थी। किसके द्वारा? इन स्प्रिंग टाइम फ्रॉम द कुकू बर्ड्स के द्वारा पतझड़ के मौसम में इतनी गंभीर कर देने वाली आवाज़ पोइट ने कभी नहीं सुनी थी। ब्रेकिंग द साइलेंस ऑफ अ सी अमंग द फर्देस्ट हैब्रिडीज जो है एक स्कॉटलैंड का आइलैंड है, स्कॉटलैंड का एक आइलैंड है हाइब्रिडीज, जिसके समुद्र के साइलेंस को मतलब शांति को कौन भंग कर रहा है? कुकू बर्ड की आवाज़ उस शांति को तोड़ रही है, भंग कर रही है। विल नो वन टेल मी वॉट शी सिंग्स, कोई मुझे ये नहीं बताएगा कि वो क्या गा रही है। नो वन टेल मी वॉट शी सिंग्स, कोई मुझे ये नहीं बताएगा कि वो क्या गा रही है। परहैप्स द प्लेंटिव नंबर फ्लोज, हो सकता है वो कोई दुख भरा गाना गा रही हो। प्लेंटिव नंबर्स फ्लोज का मतलब कोई दुख भरा गाना। फॉर ओल्ड अनहैप्पी फार ऑफ थिंग्स एंड बैटल अलोंग्स, हो सकता है वो किसी पुराने बातों को जिसकी वजह से उसका दुख है, जिसकी वजह से वो पीड़ित है, उस चीज़ को याद करके वो गा रही हो, या तो कोई बैटल, कोई पुरानी लड़ाई जिसके बारे में वो उसका वर्णन कर रही हो। और इट इज़ हम मोर हम्बली फैमिलियर मैटर ऑफ टुडे, हो सकता है वो आज की बात को या आज उसके साथ कोई हादसा हुआ हो जिसकी वजह से वो दुख है, उसके लिए गाना गा रही हो। सब नेचुरल सॉरो लॉस और पेन दैट हैज़ बीन एंड मे बी अगेन, हो सकता है वो किसी अपने आंतरिक दुख के बारे में इस सॉन्ग में वर्णन कर रही हो, इस सॉन्ग में बता रही हो, जो उसके साथ हो चुका है और आगे भी हो सकता है।
वॉट एवर द थीम द मेडन सॉन्ग, जो जिस भी थीम में ये सॉन्ग को वो लड़की गा रही है, एज इफ हर सॉन्ग कुड हैव नो एंडिंग, ऐसा लग रहा है कि उसके गाने का कोई अंत ही नहीं है। जो भी थीम में वो लड़की उस सॉन्ग को गा रही है, ऐसा लग रहा है कि उसके गाने का कोई अंत ही नहीं है। I saw her singing at her work and over the sickle bending, मैंने उसे गाते तब देखा था जब वो अपने काम कर रहे थे, अपने काम करते करते वो इस गाने को गुनगुना रही थी, गा रही थी। एंड ओवर द सिकल बेंडिंग, जब वो झुक के सिकल से, सिकल का मतलब होता है हंसिया। आई लिसन मोशनलेस एंड स्टिल, मैं रुक गया और रुक के उस गाने को सुनता ही रह गया। एंड एज आई माउंटेड अप द हिल, जब और फिर उसके बाद मैंने धीरे से वहाँ से पास होके धीरे से वहाँ से गुज़र के उसको बिना डिस्टर्ब किए मैं पहाड़ी चढ़ना चालू किया। द म्यूज़िक इज़ माई हार्ट आई बोर लॉन्ग आफ्टर इट वॉज नो हर्ट नो मोर, ये जो म्यूज़िक है, ये जो गाना है जो उस लड़की गा रही थी, वो जो लड़की गा रही थी वो मेरे दिल में बस चुका है, मेरे दिल तक वो छू गया है। अब मुझे पता है कि वो सॉन्ग मुझे अब सुनने नहीं मिलेगा, लेकिन तो भी मैं उसे अपने दिल में समा के रख लिया। इस पोइट्री का ऑल ओवर मतलब ये है कि एक लड़की थी जो अकेले एकांत में फसल काट रही थी और वो कुछ गाना गा रही थी। जब पोइट उस गाने को सुनते हैं तो वो उनके दिल में छू जाता है, उसके बारे में सोचने लगते हैं कि वो क्या गा रही थी। उन्हें ये नहीं पता चलता है कि वो क्या गा रही थी, लेकिन उसको सुनने में वो बहुत अच्छा लग रहा था और उनके दिल को छू गई थी। ओवरऑल इसका मतलब यही था।